तो देखो आज की इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ पूरे यूनिवर्स के सबसे बड़े विलन के बारे में। और हाँ, जिसके बारे में मैं बात करने जा रहा हूँ वो विलन इतना बड़ा विलन है, इतना बड़ा विलन है कि उसके सामने एक विलन और एक विलन रिटर्न जैसी मूवी भी फीकी पड़ जाएंगी। तो इसीलिए इस वीडियो को पूरा देखना, देखो बहुत मजा आएगा। तो चलो फाइनली बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। रे जिन गैल तरी उठ बैठ से वे मने अपना खास मानने है। अबे जैक सुन सुन सुन, तू इसको जानता है क्या? ओए नहीं ओए, मैं इसको नहीं जानता। और वैसे भी जब ऑगी छोटा था वो अपने पैजामे के अंदर रख के ऐसी ही बातें करता था जैसे ये कर रहा है। और हाँ, तूने मुझसे इसके बारे में क्यों पूछा? ओए जल्दी बता। ओए अरे बस ऐसे यार, यही बोल रहा था कि जिसके साथ तुम्हारी उठ बैठ है वो मुझे अपना खास मानता है। वही है कब हुआ बे? मैं तो इसको जानता भी नहीं। ओए एक मिनट रुक, ये तो मेरे घर पे टॉयलेट साफ करने आता है।